हेलो मेरे चमकते हुए फुलझड़ियों, आज हम बनाएंगे एग का ऑमलेट। तो बेसिक सारे चीज़, एक अंडा, हाफ प्याज, हल्दी, नमक और मिर्ची, दैट्स इट। और उसको सब मिक्स करके सारे चीज़ मिक्स करके एक कढ़ाई में 2 चम्मच तेल और उसमें हम इस मिक्सचर को डाल देंगे। फिर 2 मिनट रख के अलट पलट करके रेडी हो गया हम लोग का टेस्टी टेस्टी ऑमलेट। फिर जिसके साथ खाना है खाओ, एकदम टेस्टी टेस्टी।